जो देसी जानवर जो आपको करोड़पति बना सकते हैं। नंबर 1 ड्रैगन फिश। बता दें कि ड्रैगन फिश दुनिया की सबसे महंगी मछलियों में से एक है, जिसे एशियन एरोवेना के नाम से भी जाना जाता है। और एक रिपोर्ट के मुताबिक इस एक मछली की कीमत तकरीबन 2 से 3 करोड़ रुपए होती है। यहाँ तक चीन में इस मछली की मुंह मांगी कीमत भी दी जाती है। नंबर 2 होर्सू क्रैब। ये केकड़े धरती पर पिछले 45 करोड़ साल पहले से मौजूद है, जो कि डायनासोर की प्रजाति से भी पुराने माने जाते हैं। इस केकड़े के खून का कलर नीले रंग का होता है, जिसके महज 1 लीटर की कीमत 11 लाख रुपए होती है। दरअसल इसके खून का इस्तेमाल मेडिकल में किया जाता है। यही वजह है कि इसका खून इतना ज्यादा महंगा होता है।